शुक्रिया। देखो, ऑलरेडी एक्सपेक्टेड था, खासकर सेकंड लेट नाइट और थर्ड को जो एक एक्टिविटी फिर से जो लगभग हल्की बारिशों के साथ साथ हल्की बर्फ़बारी, कुछ एक मैदानी इलाकों के अंदर, पहाड़ी इलाकों में लगभग दरमियान दर्जे की बर्फ़बारी और कुछ एक पहाड़ी इलाके खासकर नॉर्थ कश्मीर, सेंट्रल कश्मीर और इसी तरह साउथ कश्मीर, डोडा किश्तवाड़ के अंदर मॉडरेट टू हैवी स्नोफॉल के भी चांसेस हैं खासकर पहाड़ी इलाकों के अंदर। बाकी 4 ऑनवर्ड्स मौसम में ओवरऑल बेहतरी देखने को मिल सकता है। लगभग 9 मार्च तक जो है मौसम अमूमन ड्राई रहेगा और फिर 10, 11, 12 के बीच में एक बार फिर जो है एक स्पेल है लाइट टू मॉडरेट रेन स्नो का। तो कमिंग डेज में हम इसमें और डिटेल इन्फॉर्मेशन आप लोगों को प्रोवाइड करेंगे। बाकी एक स्पेल जो करंटली चल रहा है तो इंटरमिटेंटली कुछ एक जगहों पे कंटिन्यूस, खासकर पहाड़ी इलाकों के अंदर, मैदानी इलाकों में थोड़ा सा बीच बीच में क्लाउडी, तो खासकर आज देर रात तक रहने के चांस हैं इंटरमिटेंटली, लेकिन कंटिन्यूस नहीं है। पहाड़ी इलाकों में थोड़ा मोर और लेस कंटिन्यूस है। बाकी 4 ऑनवर्ड्स वेदर जो है ड्राई है। तो 10, 11, 12 के बीच में एक्सपेल है। तो कमिंग डेज में हम इसमें और डिटेल सर, जिस तरह हमने देखा गुज़श्ता दिनों में ज़मीनी सफ़र भी मुनक़ता रहा, हवाई सफ़र भी थोड़ा मुतासिर हुआ, क्या कुछ इसी पे एयर ट्रैफिक जो है वो मुतासिर होने के बहुत ही कम चांसेस हैं। बाकी जो सरफेस ट्रांसपोर्टेशन है, काफ़ी जगहों पे रोड्स अभी भी बंद है पहाड़ी इलाकों के अंदर। श्रीनगर जम्मू नेशनल हाईवे ताज़ा अभी 2 दिन से ट्रैफिक चल रहा है, तो लैंडस्लाइड्स के फिर चांसेस हैं क्योंकि बारिशें जो है मुसलसल चल रहा है खासकर आज अर्ली मॉर्निंग से। और इसी तरह जो बाकी जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, खासकर हिली डिस्ट्रिक्ट्स, पुंछ की बात करें, राजौरी की बात करें, डोडा किश्तवाड़ की बात करें, तो इन जगहों पे भी जो है आपका लैंडस्लाइड, शूटिंग स्टोन्स या कुछ एक जगहों पे रॉक फॉल के भी चांसेस हैं। तो बिल्कुल एहतियात करें लोग, क्योंकि हादसात काफ़ी ज़्यादा होते हैं। लास्ट स्पेल में भी जो है कुछ एक 2 डेथ्स हुए थे, तो लोगों को बिल्कुल एहतियात करना चाहिए। और उसके साथ साथ जो एडमिनिस्ट्रेशन का एडवाइजरी है, ट्रैफिक डिपार्टमेंट का एडवाइजरी, उसको पूरी तरह पालन करें। सर, चूँकि हमने देखा देखो, लास्ट स्पेल के कारण जो है काफ़ी ज़्यादा स्नोफॉल जो है एक्यूमुलेट हुआ है, सिग्निफिकेंट स्नो डेप्थ। और अपकमिंग स्पेल में जो ताज़ा बर्फ़बारी है, तो एवलांच काफ़ी चल रहा है पिछले 1-2 दिनों से। तो ताज़ा बर्फ़बारी के कारण जो एक बार फिर जो है स्नो एवलांच के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बनते हैं खासकर पहाड़ी इलाकों के अंदर। तो बिल्कुल एहतियात करें, खासकर जो पहाड़ी इलाकों के अंदर लोग रहते हैं और जो स्लोपी एरियाज हैं या जहाँ पे हर साल एवलांच आते हैं, तो उन जगहों पे जो है वेंचर आउट ना करें और बिल्कुल एहतियात करें, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बर्फ़बारी खासकर पहाड़ी इलाकों के अंदर जो है एक्यूमुलेट हुआ है।